सो गाइस बहुत से लोगों को व्हाट्सअप नोटिफिकेशन साउंड में प्रॉब्लम आ रही, तो उसको कैसे सॉल्व करें या फिर व्हाट्सअप नोटिफिकेशन को कैसे चेंज करें, जो उसका साउंड होता है उसको कैसे चेंज करें, यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पर हम व्हाट्सअप में चलते हैं और यहाँ पर इसको ओपन करने के बाद यहाँ पर जो राइट हैंड साइड ऊपर कॉर्नर पर 3 डॉट दिख रहे हैं, तो इन पर हमें टैप करना होगा और इन पर टैप करने के बाद यहाँ पर सेटिंग में जाना होगा। सेटिंग का ऑप्शन है जो कि नीचे दिया हुआ है सबसे, तो यहाँ पर जाएंगे और यहाँ पर जाने के बाद यहाँ पर नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिख रहा है, तो इसी नोटिफिकेशन पर हमें टैप करना होगा। और नोटिफिकेशन पर टैप करने के बाद यहाँ पर जितने भी व्हाट्सएप का जो साउंड का सेटिंग है वो यहाँ पर आ गई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो नोटिफिकेशन टोन है, यहाँ पर हम इस पर टैप करेंगे और इस पर टैप करने के बाद यहाँ पर साउंड में जाना होगा। यहाँ पर जो ऑप्शन दिख रहा है नीचे, तो यहाँ पर साउंड में जाएंगे और यहाँ पर आप कोई भी जो साउंड है या फिर जो रिंगटोन है उसको सेट कर सकते हैं। यहाँ पर डिफ़ॉल्ट रिंगटोन भी सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से कोई न्यू रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर ऐड रिंगटोन पर जाएंगे और यहाँ से आप सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप आसानी से जो व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन या फिर जो साउंड प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। नोटिफिकेशन टोन का है, ये मैसेज का है, और अगर आप ग्रुप की नोटिफिकेशन की सेटिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर ग्रुप का नीचे है, ये देखिए यहाँ पर ग्रुप लिखा हुआ है और यहाँ पर नोटिफिकेशन टोन लिखा हुआ है। और अगर आप कॉल्स की नोटिफिकेशन चाहते हैं सॉल्व करना, तो वो भी यहाँ से कर सकते हैं। तो यहाँ पर अभी मैं सिर्फ व्हाट्सएप का बता रहा हूँ जो मैसेज के नोटिफिकेशन होते हैं उसके बारे में। तो यहाँ पर मैसेज का जो नोटिफिकेशन होता है वो यहाँ से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं नोटिफिकेशन टोन पर जाकर। और वाइब्रेट वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर वाइब्रेट ऑप्शन पर टैप करेंगे और यहाँ से आप उसको भी चेंज कर पाएंगे। तो गाइस यह बहुत ही सिंपल सी जानकारी थी जो कि मैंने आपको व्हाट्सएप नोटिफिकेशन के बारे में दे दी है। तो गाइस आप मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।